हाँ जी लें जी, आज लास्ट डे है मेरा मदीना में, मतलब लास्ट नाइट है। सुबह मेरे यहाँ से मक्का रवान की है, तो मैंने कहा बस जाते हुए अब आखिरी दफ़ा फिर रोज़ा मुबारक पे हाज़िरी दे जाऊँ और दुरूद पढ़ के सलाम करके, तो फिर बस कल इंशाल्लाह मक्का की तरफ रवान की है, सामने गुंबद हिजरा। और अल्लाह ताला यहाँ पे जनाब हमारी हाज़िरियाँ कबूल करे और कैसे कहते हैं हमारे गुनाह माफ़ करे। बर आज चलते हैं, अब रोज़ा मुबारक पे हाज़िरी के लिए लाइन काफ़ी लगी हुई है। बरा लेट्स गो। अच्छा, ये जो साइड है ये सारी रियाजुल जन्ना की साइड है ये, क्योंकि आज लेडीज़ का दिन था ख़वातीन का, तो इससे ख़वातीन के लिए पर्दे का इंतज़ाम किया गया, तो वो रियाजुल जन्ना यहाँ से नहीं नज़र आ रहा, सिर्फ यहाँ से रोज़ा रसूल की एक्सेस है फ़िलहाल आज के दिन। वैसे माशाल्लाह बहुत प्यारी कैलियोग्राफी की हुई है माशाल्लाह। سبيل الدموع سبيل مريح تنا أدايا صاحي كي جی مدینہ میں لاسٹ ڈے ہے، عصر کا ٹائم ہو گیا، تو بس یہ نماز پڑھی عصر کی جماعت کے ساتھ، احرام باندھ لیا اپنا کیونکہ ابھی میں جا رہا ہوں واپس مکہ میں، تو پروگرام تو یہ انشاءاللہ جا کے عمرہ اور کرنا بھی، کیونکہ میں کافی حدود سے باہر تھا، تو اس لیے میں نے کہا ایک اور سفر ہے تو ایک اور عمرہ کر دیتے ہیں، اللہ نے موقع دیا ویسے، ورنہ ایک سفر میں ایک ہی عمرہ ہوتا ہے، باقی ہر ایک کی اپنی اسکول آف تھاٹ کی اپنی وہ ہے اپروچ ہے۔ بربر اینڈ آف دا اسٹوری، کٹ شارٹ آف دا اسٹوری یہ ہے کہ ابھی بس مدینہ پہ گڈ بائے اور ٹریول ٹو مکہ اسٹارٹ ان شاء اللہ۔ سامان سے اپنا سارا پیک کر کے رکھا ہوا ہے، بس اب ہوٹل کے پاس پہنچ گئے ہیں، دیکھتے ہیں کون سی گاڑی پک کرنے آ رہی ہے، سامان لوڈ کرتے ہیں تو چلتے ہیں مکہ کی طرف۔ ہاں جی، تو سین یہ ہے کہ مکہ سے نکل مدینہ سے نکل چکے ہیں مکہ کی طرف، ابھی ابھی سفر شروع کیا، تقریباً اڑھائی گھنٹے کا ویٹ تھا کیونکہ ہوٹل چیک آؤٹ ٹائم تھا 2 بجے اور جو ٹرانسپورٹ ہے ہماری وہ آئی ہے تقریباً 5:15 بجے، 5:15 بجے بلکہ 5:30 کے لیے، تقریباً 5:15، تو کافی لمبا ویٹ تھا۔ اور اس کے بعد ابھی بس رکی ہوئی ہے ادھر مسجد میکات، مدینہ میں میکات ہے، مطلب آپ نے جب بھی عمرہ کرنا ہو تو میکات پوائنٹس ہوتے ہیں جہاں سے پہلے پہلے آپ نے احرام باندھنا ہوتا ہے۔ ابھی جو ہے بس رکی ہوئی ہے مسجد الحلیفہ میں، یہ میکات ہے مدینہ کی، جس نے مطلب عمرہ کرنا ہے یا عمرہ کی نیت کرنی ہے اس نے یہاں سے یہ احرام باندھنا ہے۔ میں کیونکہ پہلے احرام ہوٹل سے باندھ چکا تھا تو بس یہاں سے اپنی عمرہ کی نیت کی ہے، تو یہ ہمارا میکات ہے، مطلب ابھی اپنے عمرہ کرنا تھا، کچھ پوائنٹس ہوتے ہیں انہیں میکات کہتے ہیں۔ تو ابھی یہاں پر مائی گیس 25 منٹ کی بریک ہے، تو 25 منٹ کی بریک کے بعد یہاں سے سفر اسٹارٹ ہونا ہے ٹورڈ مکہ، تقریباً 5-6 گھنٹے کا ٹریول ہے۔ لیکن ٹو بی آنیسٹ، مطلب کوئی بھی، کیونکہ پاکستانی پاسپورٹ پہ میرے ساتھ فیملی ساری، ان کا ویزا لینا پڑتا ہے وایا پیکیج، تو جب پیکیج پہ آئیں، جو میری پرسنل ریکمنڈیشن ہے، اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو اپنی ٹیکسی یوز کریں بٹوین ایئرپورٹ ٹرانسفرس۔ دوسرا جو ٹرانسفرس ہیں وہ ٹھیک ہیں، مطلب مکہ سے مدینہ، مدینہ سے مکہ، اور وہ ٹرانسپورٹس اوکے ہیں، لیکن جدہ سے اگر آپ مدینہ آئے ہیں، جدہ سے مکہ آئے ہیں، تو وہ جو ٹرانسپورٹ آپ یوز کریں، کوشش کریں اپنی ٹیکسی اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو وہ یوز کریں، کیونکہ بہت خوار کرتے ہیں۔ ایون میرا پروگرام یہ ہے کہ یہاں سے مکہ تو میں اپنی ٹرانسپورٹ یوز کر لیا ان کی، لیکن اب جا کے میں مکہ سے جدہ اپنی ٹیکسی ہائر کرنی ہے، رفلی 120-150 ریال لیتی ہے نارمل کار، 100-120 جدھر آپ کی ڈیل ہو جائے، کیونکہ اکارڈنگ ڈیل چلتے ہیں زیادہ، ادھر میٹر پر بہت کم چلتے ہیں، اور آپ یہاں کہ آپ کیسے ڈیل کرتے ہیں۔ ہمارا کیونکہ لگیج زیادہ ہے فیملی ہے، تو میں نے بڑی گاڑی ڈھونڈنی ہے، تو اس کے ساتھ ڈیل ماریں گے، دیکھتے ہیں جو ڈیل بنی آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ اور یہ جناب باہر کے کچھ سین ہیں جی، طواف کرنے ان شاء اللہ الحمد للہ عمرہ ڈن، آپ جا رہے ہیں بس کر کے سر منڈواتے ہیں، عمرے کا لاسٹ اسٹیپ، اس کے بعد عمرہ اپنے ان شاء اللہ ڈن ہوتے گا۔ مسجد حرم میں رونق چیک کریں ماشاء اللہ، ابھی صبح کے تقریباً 3 بج گئے ہیں اور
यार जगह ही ऐसी है, हर टाइम रौनक ही रौनक है इधर 24 आवर्स, लेकिन सुकून मिलता है एक दफ़ा आपको खाना पापा को देख के। ये था लास्ट स्टेप, वो भी हो गया आज, उस तरह मरवाया, टेंड हो गया है अलहमदुलिल्लाह, ऑल डन। तो आप चलते हैं अपने होटल की तरफ, चलते हैं, फ्रेश भी होते हैं, फजर का टाइम होने वाला है, नमाज़ पढ़ते हैं चल के। ये मक्का क्लॉक टावर से व्यू मस्जिद हरम का, खाना काबा का, मस्जिद हरम का बेसिकली। अभी मैं गया था क्लॉक टावर में, तो वहाँ से जाके मैंने कटवाए हैं बाल, क्योंकि उम्रे का जो लास्ट रुकन है वो भी पूरा करना लाजमी होता है। हालांकि उससे मेरे अभी निकले से इतने, लेकिन फिर भी टाइम तकरीबन हो गया 4:15 का। फिर मैं गुजर के मेडिकल स्टोर से एक मेडिसिन लिया, क्योंकि मेरा ना गला थोड़ा हो रहा था ख़राब, थोड़ थोड़ भी लग रहा था, तो मैंने कहा पहले ही उसका कुछ इंतज़ाम कर लें इससे पहले कि ज़्यादा ख़राब हो जाए। तो 5:45 पर अजान होनी है, होटल मेरा बस 5 मिनट की वॉक में, मैंने कहा चल के ज़रा फ्रेश होकर तो फिर निकलते हैं, दोबारा आके नमाज़ पढ़ते हैं, तो शाम शाम उतार के वॉक में इसमें आते हैं। तो अभी चलते हैं होटल की तरफ, अभी बंदे सारे जा रहे हैं नमाज के लिए। दसवें फ्लोर पे अपना रूम है, चल के थोड़ी देर ज़रा फ्रेश अप होते हैं, रेस्ट करते हैं थोड़ी देर, आधा एक घंटा, तब तक फजर का टाइम हो जाएगा, चल के फजर की नमाज़ पढ़ के फिर सोएंगे उठेंगे जोर के टाइम। एंड परसों मेरी वापसी भी है, तो अभी वो भी कोई टैक्सी वैसे डील शील मारनी है। अच्छा, कमरा बड़ा ज़बरदस्त है मेरा, ये लिफ्ट है वो सामने रूम है मेरा, बड़ा इजी एक्सेस है, और रूम जो अच्छे हैं इसके, स्टार होटल है, सो नाइस रूम्स। चाबी किधर की मेरी? ये ना चाबी मैं दूसरे बैग में रख रहा हूँ, जो मिलों के पास नहीं, पास ही है। ये अपना रूम, मैंने अपने चार्जर शार्जर लगा दिए मैं तो चले मैं थोड़ी देर रेस्ट करता हूँ, और मिलते हैं आप से कल, मतलब देखते हैं कल क्या स्टोरी है। कल कल के जो मेरे टू डू लिस्ट, वो ये है कि सबसे पहले तो कोई टैक्सी ढूंढनी है, क्योंकि छोटी टैक्सी तो है मेरे एक ना इधर, उनसे मैंने पहले भी यूज़ किया, उनका नंबर रखा हुआ मैंने, लेकिन यहाँ से एयरपोर्ट जाने के लिए मुझे बड़ी टैक्सी चाहिए क्योंकि सामान ज़्यादा है, तो वो किसी से डील शील मारने पहले ही देखते हैं कोई मिलता है कि किसी से कहते हैं। और उसके अलावा देखा गला ख़राब हो रहा है, उसके अलावा सेकंड टू डू लिस्ट क्या है, हाँ सामान रैप करना सारा, वो लेकर आनी है शीट, और बस इसके अलावा कुछ भी नहीं। हाँ जी, अभी मैं निकला हुआ था टैक्सी की डील चेक करने के लिए, तो जो बेस्ट डील मिली अभी तक 250-300 मांग रहे हैं बड़ी गाड़ी वाले, लेकिन वो मेरे रमजान भाई हैं जिनसे मैंने टूर में यूज़ किया था, वो कहते हैं कि मैं आपको बताता हूँ डील करके ना। वैसे मैंने बनाना मिल्क शेक ऑर्डर किया है, वो बना रहे हैं पीछे मेरा, फिर शुगर केन गन्ने का जूस भी आ गया, बड़ा ही ज़बरदस्त मिल्क शेक है, छोटी सी शॉप है, और ये मक्का टावर कभी भी इधर से मेरे गले की बिल्कुल बस हुई हुई है, इसलिए मैं ज़्यादा कमेंट्री नहीं कर रहा। स्टोरी ये है कि ये भी निकला हूँ बस फ्रॉम मक्का टू जद्दा, वहाँ से फ़्लाइट पकड़ेंगे, और फ़्लाइट पकड़ कर सीधे पाकिस्तान इस्लामाबाद, तकरीबन 8 बज चुके हैं, और 3 बजे की फ़्लाइट है, जाते जाते 10-11 बज जाएंगे जद्दा, और वहाँ से भी जाके आवेदन लेंगे। बाकी आज का दिन जरा हैक्टिक था, सामान सब पैक करते हुए, चीज़ें कंप्लीट करते हुए, पैकिंग करते हुए गुजरा, तो बस अभी बैठे हैं अपनी जो गाड़ी है, बस में टैक्सी का प्रोग्राम कैंसिल हो गया था, कि जिस कंपनी के थ्रू हम आए थे कहते हैं हमें आपको बस प्रोवाइड करनी है, आप फिक्र ना करें, VIP सर्विस, बस तकरीबन खाली है, बस हमें 8-10 बंदे हैं बस में, मैं आराम से फिर जाएंगे, क्योंकि बस का सफ़र ज़्यादा कम्फर्टेबल होता है एज़ कम्पेयर टू स्मॉल कार। बहरहाल जद्दा एयरपोर्ट चल के अपडेट करते हैं आपको। जी अलहमदिल्ला से पहुँचे हैं, बोर्डिंग हो गई है, इमिग्रेशन भी ऑल डन है, गले की गेम ओवर हुई भी है, अभी बस वेटिंग लाउंज में बैठे हुए हैं, आई गेस सो फ्लाइट इज़ ऑन टाइम, अभी तक तो यही लग रहा है। कितनी देर होगी मतलब अगर लेट होती है, क्योंकि जो पाकिस्तान से आ रही है इधर उसका भी मैं ट्रैक कर रहा हूँ, जिधर से जानी है वो भी ऑफकोर्स ट्रैकेबल है, तो स्टिल फिलहाल तो ऑन टाइम है। लेट्स सी, मिस्टेक ये की है कि भाई जगह थी नमाज की, मैंने कहा चलो अंदर जाके पढ़ूंगा, लेकिन अंदर आके इधर अब नमाज की जगह कोई नहीं है, गेट के अंदर, गेट मतलब गेट के सामने आके, तो अभी 3 घंटे का वेटिंग टाइम ही है, तो बस अपना जाए नमाज डालते हैं इधर और पहले नमाज अदा कर लें।
फिर उसके बाद देखते हैं अभी चाय शायद कॉफ़ी शॉफ़ी गला का तो आपको लग रहा है कि गेम ओवर नहीं है। लें जी अपना PIA का कौमी त्यारा आ गया और अभी बस पाकिस्तान से आया है, 1 घंटा यहाँ पे स्टे करेगा, ऑन टाइम ही आया है, तो उसके बाद वापस बैक टू इस्लामाबाद। फ़्लाइट ऑन टाइम है, एवरीथिंग इज़ ओके, ऑल गुड, तो बस हम चलते हैं अब अपनी फ़्लाइट की तरफ। तो ये वाला अपना सऊदी अरब का ट्रिप, उमरा का ट्रिप यहाँ दी एंड। तो मिलते हैं इसके बाद नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।